قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما ألهم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم من إتمام نعم ابتدأها وسبوغ آلاء أسداها وتمام نعم وتمام منن والاها وجمع الأحصاء عن عددها وجمع عن الأحصاء عددها وجزاء عن المناء عن الجزاء أمدها وتقاوت عن الإدراك أبدها وندبهم لاستزادتها بشكرها لاتصالها واستحمد إلى الخلائق بإجزالها وثنى بالندب إلى أمثالها. صلى الله على محمد سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد. واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قالت فاطمة سلام الله عليها: أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد. سامعین کرام، رحلت رسول خدا کے بعد جو دل خراش واقعات رونما ہوئے ان میں سے ایک واقعہ یہ تھا کہ وہ باب قدر کہ جس کو اللہ کے رسول خود اپنی حیات میں اپنی بیٹی کو عطا کر کے گئے تھے کہ جب آیت نازل ہوئی کہ وآتِ القربیٰ حقہ صاحبان قرابت کو ان کا حق دے دو، تو اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کو بلایا اور باغ خدر عطا کر دیا. لیکن اللہ کے رسول کے جاتے ہی وہ باغ خدر لے لیا گیا، اور جب تمام تر دلیلوں کو ٹھکرا دیا گیا تو بیوی نے خطبہ ارشاد فرمایا جس کو خطبہ فدکیہ کہا جاتا ہے. یہ خطبہ فدک فصاحت اور بلاغت کے اعتبار سے اس منزل پر فائز ہے کہ جو قدیمی ترین کتاب کے جس میں اس خطبے کو نقل کیا گیا ہے وہ بلاغات النساء ہے. بلاغات النساء احمد بن ابی طاہر کی لکھی ہوئی کتاب ہے جو متوفا 280 ہجری ہے، یعنی 30 صدی ہجری کے معلق ہیں. ان کی ولادت 204 ہجری اور ان کی وفات 280 ہجری. انہوں نے ایک 14 جلدی کتاب لکھی کہ جس کتاب کا نام تھا کتاب المنصور والمنظوم. ان 14 جلدی کتاب میں سے جو 11ویں جلد ہے اس کا نام ہے کتاب بلاغات النساء. یہ کتاب بلاغات النساء کون سی کتاب ہے؟ اس کتاب میں مؤلف نے احمد بن ابی طالب جو کہ ابن ابی تیفور کے نام سے مشہور ہیں، انہوں نے 30 صدی میں جتنی بھی خواتین جو فصاحت اور بلاغت کے اعتبار سے اپنے کمال پر تھیں ان کے کلام کو، چاہے وہ نثر میں ہو چاہے وہ نظم میں ہو، ان کے کلام کو اس کتاب میں نقل کیا. اور اس نقل ہونے والے کلام میں بی بی کا یہ خطبہ ہے. اور یہ خطبہ ابن ابی تیفور نے 3 طرق کے ساتھ نقل کیا ہے، یعنی ایسا نہیں کہ فقط ایک ہی سند پائی جاتی ہے، 3 مختلف سند کے ساتھ اس خطبے کو نقل کیا. اور پھر اس کے بعد جو اگلی کتاب کے جس میں اس خطبے کو نقل کیا وہ کتاب الصحیفۃ والفلل. یہ کتاب جو کہ ابو جعفر احمد بن جوہری کی لکھی ہوئی کتاب ہے،
इस किताब में भी इस खुतबे को तीन तुर्क से नकल किया। और फिर इसके बाद अबुल फरज इस्फहानी, उनकी एक किताब है कलाम फातिमा फी इब्तिदा, उसमें भी इस खुतबे को नकल किया गया, लेकिन ये किताब अभी मक़बूल है, मिलती नहीं है। सैयद अलम खुदा सैयद मुर्तज़ा, सैयद मुर्तज़ा ने अपनी किताब किताब शाफी में इस खुतबे को नकल किया, और दीगर फिर मुहद्दिसीन ने इन्हीं मुहद्दिसीन से इस खुतबे को अपनी किताबों में नकल किया। ये खुतबा फसाहत और बलागत के एतबार से उस मंजिल पर पाइज है कि जहां पर इंसान को वो हदीस बिल्कुल सही तरीके से समझ में आ जाती है कि जब मासूम ने इशारा फरमाया कि लौ लम यखुद अल्लाह अलियन लमकान लफातिमा कुफ्फन, अगर खुदावंद करीम अली इब्न अबी तालिब को कत्ल न करता तो फातिमा का कोई हमसर ना होता। तो वो अली इब्न अबी तालिब जो खतीब मिंबर सलूनी है, जो खतीब नहजुल बलागा है, अगर उसका कोई हमसर होना चाहिए तो खिताबत के एतबार से उसको उतना ही बुलंद मर्तबा होना चाहिए। तो ये तो खुतबा है, खुद इस खुतबे के अल्फाज से गवाही देते हैं कि ये जो खुतबा सुनाने वाला है इसने सरचश्मे पहिए इलाही से दूध पिया है, यानी ये कोई आम खुतबा नहीं है, खुद इसी खुतबे के अल्फाज है। इस खुतबे का अगर एक तारुफ में आपकी खिदमत पेश कर सकूं पॉइंट की सूरत में, सबसे पहले जनाब सैयदा ने तौहीद परवरदिगार को बयान किया, फिर उसके बाद अपने बाबा की रिसालत को बयान किया, फिर उसके बाद अरब की हालत को बयान किया कि देखो मेरे बाबा से पहले तुम्हारी क्या हालत थी, और जब मेरे बाबा आए अपनी रिसालत को फैलाया तो फिर उसके बाद तुम्हारी क्या हालत थी। अल्लाह के रसूल ने जितनी जंगें लड़ी उसमें जो मुख्तलिफ वाकयात और मुसीबतें और सब हालात रूनुमा हुए, तो कौन था जो मेरे बाबा का मददगार था और किसको मेरे बाबा ने जंग की आग में फेंक दिया। और फिर उसके बाद क्या हुआ, मेरे बाबा के जाने के बाद किस तरीके से नेपाल ने अपना सर बाहर निकाला, ये सारी वाकयात ये सारे पेश किए थे। अहकाम की हिकमतें बयान की कि अल्लाह ने शिर्क को क्यों हराम करार दिया, नमाज को क्यों वाजिब करार दिया, रोजे को क्यों वाजिब करार दिया, हज को क्यों वाजिब करार दिया, इनकी हिकमतों को बयान किए। और फिर उसके बाद खुतबे के आखिर में बीबी सैयदा ने अपना मुतालबा पेश किया कि तुम ये समझते हो कि तुम्हें तो अपने बाप से मीराज मिले लेकिन मुझे अपने बाबा से मीराज ना मिले, ये कैसा हुक्म है जो तुम साझे करते हो। और फिर इस सिलसिले में जनाब सैयदा ने कुरान मजीद से तीन किस्म की आयात से इक्तिबास किया, एक वो आयत जो जनाब जकरिया के बारे में है, एक वो आयत जो जनाब सुलेमान के बारे में है, और उसके अलावा जो मीरास की उमूमी आयात है। इन आयात को पेश करते हुए जनाब सैयदा ने खुतबे का इख्तिताम किया, महाजरीन को लड़का अंसार को लड़कारा कि अंसार तुम तो हमें जानते हो, तुम तो इस्लाम की नुसरत के लिए आए थे, ना तुम्हारे पास कोई असले की कमी थी ना अफराद की कमी थी, उसके बावजूद तुम्हारी आंखों के सामने मेरी मीरास हड़प कर ली गई, कैसे मुमकिन है। फिर आखिर में बीवी ने फरमाया कि देखो ये जो सारे शिकवे गिले शिकवे मैं तुमसे कर रही हूं इसका ये मतलब नहीं है कि मैं तुमसे मदद की भीख मांग रही हूं, बल्कि मैं जान चुकी हूं, मैं निफाक को समझ चुकी हूं, तुम में से कोई मेरा साथ देने वाला नहीं है, सिर्फ मैं अपनी हुज्जत को तमाम कर रही हूं। ये इस खुतबे का खुलासा है। इस खुतबे के कुछ इक्तिबासात और उसकी कुछ शराह मैं आपकी खिदमत पेश करना चाहता हूं, फिर आपकी जहमत जमा हो जाए। इस खुतबे को खुतबा लुम्मा भी कहा जाता है। इस खुतबा लुम्मा कहने की क्या वजह है, इसकी वजह यह है कि इस खुतबे का जो नकल करता है राबी वही कहता है कि जब बीवी फातिमा की मीरास गसब कर ली गई तो बीवी फातिमा ने निकाब डाली और निकाब डालकर घर से बाहर तशरीफ लाई, अपने दौलत घर से बाहर तशरीफ लाई। फी लुम्मतिन मिन हफदतिहा, लुम्मा बोलते हैं एक गिरोह को एक जमात को, यानी बनी हाशिम के कुछ बच्चों के साथ बीवी निकली है अपने घर से, और किस तरीके से निकली है ये भी रावी ने नकल किया।
कहा कि मां तम प्रमो मशियत हुआ मशियत रसूल अल्लाह। फातिमा किस तरीके से घर से निकली है कि फातिमा के चलने का अंदाज जरा बराबर ही रसूलुल्लाह के चलने के अंदाज से कम ना था, यानी बिल्कुल उसी अंदाज से चल रही थी कि जिस तरीके से रसूलुल्लाह चल रहे हैं। अब आप मुझे बताइए कि क्या एक खातून के चलने का अंदाज और एक मर्द के चलने का अंदाज एक जैसा होता है? एक जैसा नहीं होता। खातून के चलने के अंदाज में और मर्द के चलने के अंदाज में फर्क होता है। लेकिन रावी को यह बात इतनी गैर मामूली महसूस हुई कि उसने नकल किया है कि फातिमा ऐसे चल रही थी कि जैसे रसूलुल्लाह चल रहे हैं। तो इस चलने में क्या पैगाम था जो भी फातिमा देना चाह रही थी कि बिल्कुल वैसे ही चल रही कि जैसे रसूलुल्लाह चल रहे हैं। गोया बीवी फरमाना ही चाह रही थी कि देखो कल तक इस घर से रसूलुल्लाह निकला करते थे, आज मैं निकल रही हूं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि रसूलुल्लाह अलग है और मैं अलग हूं, इसलिए कि पूर्ण अपनी हयात में रसूलुल्लाह ने फरमा दिया था कि फातिमा तो बस है तुम में थी, फातिमा मेरा टुकड़ा है। इस हदीस का मतलब क्या है? सही तरीन किताबों में यह हदीस नकल हुई है, हत्ता सही बुखारी में नकल हुई है कि फातिमा तो बस है तुम में थी, फातिमा मेरा टुकड़ा है। यह हदीस क्या कहना चाह रही है? आया फकत अल्लाह के रसूल मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं कि फातिमा मेरी बेटी है, जैसे हम अपने बच्चे को कहते हैं कि चांद का टुकड़ा है, मेरे दिल का टुकड़ा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है। यदि जिस तरीके से हमारे जज्बात होते हैं अपनी औलाद के लिए, क्या रसूलुल्लाह भी फकत अपने जज्बात का इजहार कर रहे थे कि क्योंकि फातिमा मेरी बेटी है लिहाजा फातिमा मेरा टुकड़ा है? यानी कुछ कहना चाह रहे थे कि अगर मैं नबी हूं तो फातिमा नबूवत का टुकड़ा है, और अगर मैं रसूल हूं तो फातिमा रिसालत का टुकड़ा है। यानी इस हैसियत को समझा जाए कि फातिमा और रसूलुल्लाह का रिश्ता जो है फकत इस निगाह से ना देखा जाए कि एक बाप है और एक बेटी है, फकत इस निगाह से ना देखा जाए। यही वजह है कि रौदुल आलिम एक किताब है, अहले सुन्नत ने लिखी है, इसके मौलवी हैं सुहेली, उन्होंने इस किताब में एक रिवायत नकल की है कि जब रसूलुल्लाह के सहाबी अबू लुबाबा, मतलब ये करीम आप सबको ज्यादा नसीब फरमाए मदीने की, मदीने में आप जाते हैं तो रोज़ा रसूल में जब आप जाते हैं तो वहां पर मुख्तलिफ सुतून है, उन सुतूनों के ऊपर लिखा हुआ है उस्तवानतुस सरीर, मिसाल के तौर पर उस्तवानतुल बाब, एक सुतून पे लिखा हुआ है उस्तवानतु अबी लुबाबा। उस्तवानत कहते हैं सुतून को, यानी ये अबी लुबाबा का सुतून है। जनाब उम्मे सलमा का जो हुजरा था उसके बिल्कुल सामने जो सुतून है वो सुतून अबी लुबाबा कहा जाता है। ये सुतून अबी लुबाबा क्यों कहा जाता है कि जब अबू लुबाबा से खयानत हुई ग़ज़वे तबूक के बाद और अबू लुबाबा को एहसास हुआ कि मुझसे गलती हुई, जब गलती का एहसास हुआ तो अपने आप को इस सुतून से बांध लिया और कहा कि कोई मेरी रस्सियां नहीं खोलेगा तब तक खुद रसूलुल्लाह मेरी रस्सियां ना खोले। गलती का एहसास हुआ, कहा कि मेरी सजा यह है कि मुझे सुतून से बांध दिया है, सुतून से बांध दिया गया। कहा कि उस वक्त तक रस्सियां ना खोले जब तक खुद रसूलुल्लाह आकर मेरी रस्सियां ना खोले। और रिवायत कहती है कि जब नमाज का वक्त होता था तो उसकी बेटी या उसकी बहन आती थी, वो उसकी रस्सियां खोलती थी, नमाज पढ़ता था, खाना खाता था, फिर दोबारा इसको सुतून से बांध दिया जाता। यहां तक आयत नाजिल हुई, उस आयत में अबू लुबाबा की तौबा कबूल हुई। अब जब अबू लुबाबा की तौबा कबूल हुई तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि जाओ अबू लुबाबा को जाकर खुशखबरी सुनाओ कि उसकी तौबा कबूल हुई, और बीवी फातिमा को भेजा कि तुम जाकर अबू लुबाबा की रसीयत खोलो। जब बीवी फातिमा निकली है और अबू लुबाबा ने कहा कि फातिमा आ रही है मेरी रस्सियां खोलने, तो अबू लुबाबा ने कहा कि कद अक्सम तो अल्लाह तहिलनी इल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिह। कि मैंने कसम खाई है
इन रस्सियों को कोई नहीं खोलेगा सिवाय रसूलुल्लाह के। अब जब ये बात रसूलुल्लाह को पहुंची कि अबू लुबाबा ने मना कर दिया, फातिमा रस्सियां खोलने बैठी और अबू लुबाबा ने कहा कि मैंने कसम खाई है कि मेरी रस्सियां सिवाय रसूलुल्लाह के अब कोई नहीं खोलेगा, तो अल्लाह के रसूल ने झूठा इशारा फरमाया, इन्ना फातिमा मुज़बतु मिन्नी, ऐ अबू लुबाबा ये ना समझो कि फातिमा आ रही है तो फातिमा आ रही है, बल्कि अगर फातिमा आ रही है तो ये समझो कि गोया खुद मैं नफ्से नबी चल कर आ रहा हूँ। आप सिर्फ इसको जज्बात में ना लीजिए कि फकत एक मोहब्बत का इजहार है, फकत मोहब्बत का इजहार नहीं है, बल्कि ये इस बात की तरफ इशारा है कि फातिमा का ताल्लुक नबुव्वत और रिसालत से जुज की हैसियत से है। तो कहा कि बीबी फातिमा इस तरीके से निकली कि उनके चलने का अंदाज जरा बराबर भी रसूलुल्लाह के चलने के अंदाज से कम नहीं था, यानी उसी अंदाज में जिस अंदाज में रसूलुल्लाह चलते थे उसी अंदाज में है। मस्जिद में पहुंची, पर्दा लगाया गया, महाजिर और अंसार बैठे हुए थे, बीबी पर्दे के दूसरी तरफ बैठ गए और दूसरी तरफ बैठने के बाद एक मरतबा बीबी ने गिरिया करना शुरू किया। यहां तक की रिवायत कहती है कि ऐसा गिरिया हुआ कि तमाम महाजिर और अंसार बीबी के गिरिये के सबब गिरिया करने लगे और पूरी मस्जिद गिरिये से गूंज उठी। यहां तक कि कुछ देर के लिए बीबी का गिरिया थमा, लोग खामोश हुए, तो बीबी ने खुद पर इशारा फरमाया और इंतहाई फसी और बली अंदाज में खुदावंद करीम की हम्द और सना की, और खुदावंद करीम की हम्द और सना करने के बाद तौहीद को पेश किया, फिर रिसालत को पेश किया, फिर वो तमाम मज़ामीन को पेश किया। गोया एक तरीके से जनाब फातिमा दोबारा उस दीन को पेश कर रही थी जो रसूलुल्लाह लेकर आए थे, दोबारा पेश कर रही थी, तौहीद को पेश कर रही है, रिसालत को पेश कर रही है, किस अंदाज में मेरे बाबा ने दीन को पढ़ा इसका बयान किया, तुम्हारी हालत क्या थी, तुम जमाने जाहिलियत में जिंदगी कर रहे थे तो तुम्हारी हालत क्या थी, बीबी का एक जुमला है, तुम्हारी हालत ये थी कि तुम वहां से पानी पीते थे कि जिसमें ऊंट पेशाब करता है, ये तुम्हारी हालत थी, तुम्हारी हालत क्या थी कि तुम आज से जहन्नम के दहाने पड़ते, मेरे बाबा ने तुम्हें नजात दी, मेरे बाबा ने तुम्हें कलमा पढ़ाया, और फिर कलमा पढ़ाने के बाद जब सब कुछ हो गया, सारी जंगें हो गई, हुकूमत कायम हो गई, तुम इंतजार कर रहे थे कि कब हम पर मुसीबत नाजिल हो, बड़ा अजीब गरीब जुमला है कि तुम इस इंतजार में थे, तुम इस ताकत में थे कि कब हम अहले बैत पर मुसीबत नाजिल हो। और फिर किस तरीके से बीबी ने अहकाम की हिकमत बयान की, वो एक तरीके से पूरा दीन दोबारा पेश किया, किसके ऊपर, मुहाजिर अंसार के, वो महाजिर और अंसार की जिनका जमाना रसूलुल्लाह से बहुत नजदीक है, सब रसूलुल्लाह के सहाबा हैं, रसूलुल्लाह को देख चुके हैं, रसूलुल्लाह के कलमा पढ़ चुके हैं, उनको दोबारा दीन क्यों पेश किया जा रहा है, इसलिए कि जो अंदेशा खुदावंद करीम को था उसी अंदेशे के तहत बीबी ने दोबारा दीन को पेश किया। वो अंदेशा क्या था, अमा इन मादा औ कुतिला इन तलबतुम अला आकाबिकुम, अल्लाह के रसूल ने मुसलमानों को मुखातिब किया, ऐ मुसलमान अगर हमारा रसूल मर जाए, अपनी तबीम और मर जाए, या हमारे रसूल को कत्ल कर दिया जाए, इन फलत तुम्हारा आकाबिक, तो क्या फिर तुम दोबारा से अपने दीन पर पड़ जाओगे, यानी क्या मतलब, यानी अल्लाह के रसूल का कलमा पढ़ने के बाद क्या तुम दोबारा इर्तदाद मुर्तद हो जाओगे, मुर्तद होने से मुराद ये नहीं है ये कोई जबान से इनकार करे, मुमकिन है कि कोई शख्स जबान से इनकार करे लेकिन उसका फेर ऐसा हो कि गोया वो इस्लाम को पसंद नहीं करता, इसके शवाहिद मौजूद है। बात तो अल्लाह के रसूल की जो बेटी है वो इसी खदशे के तहत पूरे दीन को दोबारा पेश कर रही है सहाबा पर, अंसार पर और माजरीन पर। मैं गवाही देती हूँ कि कोई माबूद नहीं सिवाय खुदावंद करीम के, कलिमतुन जुहिलत इखलासुन ताबीला,
ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है मगर एक कलमा नहीं है, क्या आप अगर जबान से पढ़ लें और आपकी कामयाबी लिख दी गई? कहा नहीं, जो हजरत इखलास और तामीला इस कलमे की बाजश, इस कलमे का पलटना किस तरफ है कि तुम पूरे के पूरे खुदा के लिए मुखलिस हो जाओ, यानी पूरी जिंदगी, जिंदगी का हर फेर खुदा अपने करीब के लिए हो, ये इस कलमे की तामील है। यानी अगर तुम्हारी जिंदगी खुदा अपने करीब के लिए नहीं है तो तुम जबान से तो कलमा पढ़ रहे हो लेकिन तुम्हारा वजूद कलमा नहीं पढ़ रहा है। तुम जबान से कह रहे हो कि कोई माबूद नहीं सिवाय खुदा अपने करीब के, लेकिन दूसरी जान से वो काम भी अंजाम दे रहे हो कि खुदा अपने करीब को पसंद नहीं है। इसका मतलब है कि जबान से कह रहे हो कि अल्लाह अकबर, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है, लेकिन तुम्हारे अमल से बता रहा है कि गोया ख्वाहिश नफ्स अल्लाह से भी बढ़कर है, क्योंकि उनकी पैरवी कर रहे हो। तो फरमाया कि ये जो कलमा है जो कलिमातुन जो इखलास तावील है, मगर एक कलमा नहीं है, इसकी तावील इखलास को करार दिया गया। वदुम मिनल कुलूब मौसूला, दिलों को जालिम करार दिया गया कि वो ताकत इंकार इस कलमे की तह तक पहुंचे। इस कलमे को समझें, ये फकत एक जिक्र नहीं है कि आप तस्बीह लेकर पढ़ते रहें सारे तो पर ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, ये ला इलाहा इल्लल्लाह क्या कलमा है और इसकी तासीर मेरी जिंदगी में क्या होनी चाहिए, ये भी किसी सजदा बयान फरमाई। दुम मिनल कुलूब मौसूला, दिलों को जामिन करार दिया गया कि वो ताहद इंकान इस कलमे की तह तक पहुंचे, इंतहा तक पहुंचे। अलामा बिल तफक्कुर माकूल रहा, ये कैसा कलमा है? ये ऐसा कलमा है कि इंसान जितना इस कलमे में गौर और फिक्र करता है उसकी फिक्र रोशन होती जाती है। मैं नहीं कह रहा हूं, बीबी कह रही है, बीबी सही फरमा रही है, जरा सोचो तो सही है, दिन रात जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के माना क्या है भाई? आखिर क्या वजह थी कि सदर इस्लाम में अल्लाह के रसूल ये कह रहे थे कि कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुम ले हो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो तुम नजात पा जाओ, फकत ला इलाहा इल्लल्लाह कहना था। उस वक्त ना नमाज थी, ना रोजा था, ना ज़कात थी, ना शराब से बचना था, ना गाने से बचना था, आकाम कोई नाजिल नहीं हुए। उस वक्त अल्लाह के रसूल मक्के में, मक्के की गलियों में ये सदा बुलंद करते थे कि कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तो कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो नजात पा जाओगे, मगर वो नहीं कह रहे थे। कितना आसान कलमा है, फकत ला इलाहा इल्लल्लाह कहना है, क्यों नहीं कह रहे हो? इसलिए कि वो समझ रहे थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह फकत जबान से कहना नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ये कि फिर जो हमने 364 पुर जो काबे में रखे हुए हैं उन सबको छोड़ना पड़ेगा, उन सबकी परस्ती से हाथ मारना पड़ेगा, अपने बुतों को छोड़ना पड़ेगा। इस कलमे को समझ रहे थे, लिहाजा नहीं कर रहे थे, वरना कोई मसला नहीं था। याद रखे ये भी दावत रसूलुल्लाह को पेश की गई, या रसूलुल्लाह आप हमारे बुतों को मान लीजिए, हम आपके खुदा को मान लेंगे। यानी क्या मतलब, यानी हम मुसालिमत कर लेते हैं, आप भी हमारे खुदा को मान लीजिए, हम भी आपके खुदा को मान लेते हैं, मुसालिमत कर लेते हैं। यही वजह है कि सूरह काफिरून नाज़िल हुई, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, ये मुसालिमत नहीं होगी दीन में, दीन में ये नहीं हो सकता कि कुफ्र और तौहीद एक साथ मिल मिलकर चले, ये नहीं हो सकता। लिहाजा वो नहीं पढ़ रहे थे। फरमाया कि अनार अपने तफक्कुर माकूल रहा, इस कलमे की समझबूझ इंसान के फिक्र को रोशन करती है। अल मुब्तलिउ मिन अल अबसार रुयतुहु, वो खुदा अपने करीम कौन है? वो खुदा अपने करीम वो है कि जिसको देखना बहाल है, मुब्तलि है। ये भी इरशाद फरमा रहे हैं, अल मुब्तलिउ मिन अल अबसार रुयतुहु, जिसको देखना आंखों से मुमकिन है, ना दुनिया में देखा जा सकता है ना आखिरत में देखा जा सकता है। अच्छे मुसलमान कायल हैं कि वो आखिरत में खुदा अपने करीम को देखेंगे, और इस आयत की तरफ इशारा करते हैं, वजूह हुई इलामत पे हम ना देगा, कुछ चेहरे होंगे जो अपने परवरदिगार की जानिब देख रहे होंगे।
ताकि क्योंकि खुदा ने कहीं खुद कह रहा है कि देख रहे होंगे, समझ रहे खुदा ने कहीं वो कयामत में देखा जा सकता है, ये वो कहते हैं। लेकिन मकतब तशय्युर को क्या नजर दिया कि खुदा ने कहीं को ना दुनिया में देखा जा सकता है ना आखिरत में देखा जा सकता है। अल-मुमतनउ मिन अबसार रुयतुहु, आंखों से जिसको देखना मुमकिन है। वह मिनल अलसुन सिफतुहु, ज़बान से जिसकी तौसीफ बयान करना महाल है, मुमकिन है। आप खुदा ने कहीं की क्या तौसीफ बयान करेंगे, क्या सिफत बयान करेंगे? इंसान जब किसी चीज को नहीं जानता तो उसको सिफात के जरिए से पहचानने की कोशिश करता है। मिसाल के तौर पर फर्ज कर लीजिए कि अगर किसी शख्स को मालूम नहीं है कि पानी कैसा होता है तो वो पानी को छुएगा, पानी को गिराएगा तो बताएगा कि पानी गीला होता है, यानी इसकी एक सिफत है। ये पानी मिसाल के तौर पर लिक्विड है, माया है, जामिद नहीं। सिफात के जरिए से को बताएगा, लेकिन वो खुदावंद करीम कि जिसकी जात को समझना नामुमकिन है, इंसान नहीं समझ सकता कि उसकी जात क्या है। आपने और मैंने खुदावंद करीम को क्या समझा है? हमने ये समझा कि वो जिस्म नहीं रखता, हमने ये समझा कि उसको मौत नहीं आएगी, हमने ये समझा कि वो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल नहीं होता। यानी हम ये जानते हैं कि वो क्या नहीं है, हम ये नहीं जानते कि वो क्या है। हकीकत ज़ात परवरदिगार को कोई शख्स समझ नहीं सकता। यही वजह है कि मना किया गया, ला ततफक्करु फी ज़ातिल्लाह, अल्लाह की ज़ात में फिक्र ना करो लेकिन उसकी निशानियों में फिक्र करो। ये जो कायनात है, इस कायनात जो भरी पड़ी उसकी निशानियों में, कहा उसकी ज़ात में तफक्कुर ना करो, उसकी निशानियों में गौर फिक्र करो। तो फरमाया कि ज़माने उसकी तौसीफ बयान करने से आदि हैं, आप क्या बयान करेंगे उसकी तौसीफ। यही वजह है कि इमाम अली नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इन्नल खालिक ला यूसफु इल्ला मा वसफ बिही नफ्सहु। परवरदिगार कौन है? परवरदिगार वो है कि इसकी तौसीफ बयान नहीं की जा सकती, मगर यह कि वही सिफात जो खुद कुरान के करीम ने अपने लिए बयान कर दी। वो कुरान मजीद को खुदा ने करीम ने अपनी सिफात बयान की, वो समी है, वो अलीम है, वो कदीर है, ये तमाम की तमाम सिफात, वो हकीम है। जो सिफात उसने खुद अपने लिए बयान करनी है उन सिफात के जरिए से तौसीफ की जा सकती। वह मिनल औहाम कैफियत, बीबी फरमाती है कि जो हमारे अपने हैं ये हमारे अपने खुदावंद करीम की कैफियत को नहीं समझ सकती। वो कैसा है, दिखने में कैसा लगता है, नहीं समझ सकती। तो ना खुदावंद करीम को देखा जा सकता है, ना उसकी तौसीफ बयान की जा सकती है, और ना उसकी कैफियत बयान की जा सकती है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि खुदावंद करीम की मार्फत इंसान हासिल कर ही नहीं सकता, नहीं। इसका मतलब ये कि कमा हक्कहु मारिफत, जैसा वो है वैसा समझ लेना ये मुमकिन ही नहीं है किसी के लिए। अरे आपकी और मेरी क्या बात है, जब सैयदुल मुरसलीन ये कहते हैं कि परवरदिगार जैसी तेरी इबादत का हक था मैंने वैसा अदा ना किया, वो सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबियीन कि जिनसे अफसर कोई नहीं है, वो ही कहते हुए नजर आते हैं। तो हमारी और आपकी क्या औकात है कि हम खुदावंद करीम को समझ सकें? लेकिन हम जो चीज समझ सकते हैं वो उसके आसार को समझ सकते हैं, उसकी आयात को समझ सकते हैं, उसकी निशानियों को समझ सकते हैं, और निशानियों से भी हम खुदा ने कहीं की तरफ पहुंचते हैं। सलाम पढ़ें मोहम्मद और अब ये तौहीद का बयान हो गया। तौहीद के बयान के बाद बीवी ने तौहीद के एक शोबे को बयान किया, वो है तौहीद दर खालिकियत। तौहीद के मुख्तलिफ शोबे, मिसाल के तौर पर तौहीद दर इबादत, यानी इबादत नहीं होगी सिवाय खुदा के करीब, ये तौहीद दर इबादत। तौहीद दर इस्तेआदत, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तेरी इबादत करते हैं तुझी से मदद मांगते हैं, मदद नहीं होगी मगर खुदा के करीब, यानी अगर मदद कोई देने वाला है तो खुदा के करीब है, उसके वसीले से ही है जो कोई भी मदद कर रहा है। यानी अगर हम किसी को मदद के लिए पुकारते हैं तो वो भी खुदा की दी हुई मदद से मदद कर रहा है।
अगर खुदा ना चाहे तो वो शख्स की मदद नहीं कर सकता। तो तौहीद दर इबादत, तौहीद दर इस्तेआनत, तौहीद दर खालिकियत। तौहीद दर खालिकियत का क्या मतलब है कि खत करने वाला फकत खुदा ने कही है, खत करने वाला यह बात है कि उसने खिलकत के प्रोसेस में किसी को वसीला और सबब करार दिया, यह अलग बात है। लेकिन खल्क करने वाला कौन है? खुदा ने कही दिया। अब इसको इस हिसाब से समझिए कि बीज अब उगाते हैं जमीन में, जमीन जरखेज होती है, ये बीज जमीन से जो इसको तवानाई चाहिए होती है वो लेता है, पानी लेता है, फिर सूरज अपना असर दिखाता है, तो ये बीज फल फूल के फिर तरफ बनता है। तो इतने सारे अवामिल से मिलकर ये बीज तरफ बन रहा है, तो ये सारे आदिल वसीला बन रहे हैं, सबब बन रहे हैं इस बीज के तरफ बनने के लिए। लेकिन इस बीज को तरफ बनाने वाला कौन है? वो खुदा ने करीब है। सूरज को बनाने वाला कौन है? खुदा ने करीब है। पानी को हल करने वाला कौन है? खुदा ने करीब है। इसी तरीके से मिसाल के तौर पर खुदा ने करीब करता है कि बल मुदब्बिरात अमरा, उन फरिश्तों की कसम जो जमीन के उमूर की तदबीर करते हैं। तदबीर करते हैं क्या मतलब? यानी कुछ फरिश्ते हैं जो हवाओं को चलाते हैं, कुछ फरिश्ते हैं जो सूरज को निकालते हैं, कुछ फरिश्ते हैं जो बारिश को बरसाते हैं। तब अगर कोई कहे कि फरिश्ते बारिश को बरसाते हैं तो क्या ये शिर्क होगा? अगर कोई कहे कि फरिश्ते इस कायनात का निजाम चला रहे हैं तो क्या ये शिर्क है? जबकि खुद खुदा ने कहीं कह रहा है कि फल मुदब्बिरात अमरा, उन फरिश्तों की कसम जो इस कायनात का निजाम चला रहा है। तो निजाम चलाने वाला तो परवरदिगार है, तो परवरदिगार क्यों कह रहा है कि ये फरिश्ते निजाम चला रहे हैं? इसका मतलब ये है कि ये फरिश्ते सबब और वसीला बन रहे हैं। खुदावंद करीम है कि जिसने इन फरिश्तों को हल किया और इन फरिश्तों के जिम्मे इस कायनात का निजाम लगाया। तो तौहीद दर खालिकियत, इस तौहीद दर खालिकियत को बीवी ने इंतहाई खूबसूरत अंदाज में बयान किया। और बयान करने की जरूरत क्या थी? तौहीद दर खालिकियत को बयान करने की क्या जरूरत थी? तौहीद के इतने सारे शोबे, तो किसी दूसरे शोबे को बयान कर देती। तौहीद दर खालिकियत को बयान करने की एक हिकमत यह समझ में आती है कि तौहीद परवरदिगार पर जो सबसे आसान तरीन इस्तेदलाल है, जो इंतहाई मनमूस और महसूस किया जा सकता है, वो तौहीद दर खालिकियत। यानी क्या मतलब? यानी हर बच्चा जो इस दुनिया में आता है कोई सवाल करता है कि मैं कैसे इस दुनिया में, मैं इस दुनिया में कैसे आया। यानी हर इंसान की फितरत ये कह रही है कि मैं खुद खुद तो नहीं आया, कोई तो लाने वाला है। तो जो लाने वाला है वो कौन है? यानी ये वो इस्तेदलाल है जो इंसान खुद अपने साथ अपने वजूद में महसूस कर रहा है। इसीलिए कुरान मजीद ने एक इंतहाई मुख्तसर से जुमले में इस इस्तेदलाल को पेश किया, कहा कि अम खुलिकु मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिकून। क्या ये बगैर किसी चीज के खल्क हो गए? यानी खुद बहुत खल्क हो गए? ये खुद अपने आप को खल्क करने वाले हैं। अब जो भी फितरत सलीम रखता है वो इन दोनों सवालों के जवाब नहीं मिलेगा, ना तो मैं खुद बहुत खल्क हुआ हूं और ना ही मैं खुद अपने आप को हल करने वाला हूं। जब दोनों सूरतें बातें हो गई तो तीसरी सूरत के अलावा कोई चौथी सूरत नहीं है कि कोई एक खालिक है जिसने मुझे खल्क किया। इतना जरीफ इस्तेदलाल खुदा ने कहीं से पेश किया। यानी ये वो इस्तेदलाल है जो खुदा की तौहीद पर बहुत ज्यादा आसान और बहुत आसानी से समझ में आने वाला है। लिहाजा तौहीद पर खालिकियत को भी ने बयान फरमाया। और किस तरीके से बयान फरमाया था? इब्तदा अशिया ला मिन शैइन कान क़ब्ला। फरमाया खुदा ने करीम ने अशिया को खल्क किया बगैर किसी ऐसी चीज के जो अशिया से पहले हो। यानी क्या मतलब? यानी ये मिंबर बना हुआ है,
आप कहेंगे मेंबर किसका है, लकड़ी का है। तो इसका मतलब है कि लकड़ी होगी तो मेंबर बनेगा, अगर लकड़ी नहीं है तो मेंबर नहीं बन सकता। आप कहेंगे लोहे का है, इसका मतलब है कि लोहा होना चाहिए, अगर लोहा होगा तो मेंबर बनेगा, वरना मेंबर नहीं बनेगा। लेकिन खुदावंद करीम ने ऐसा नहीं है कि अशिया को किसी खाम चीज से बनाया हो, यानी पहले कोई खाम माल मौजूद हो और उसको फिर बना दिया। मिसाल के तौर पर इंसान, एक को इंसान बना दिया, एक को मिसाल के तौर पर सूरज बना दिया, एक को आसमान बना दिया, एक को चने, एक को फल, एक को पानी, एक को समंदर, नहीं। बीवी फरमाना है कि अशिया, खुदावंद करीम कैसा खालिक है, वो ऐसा खालिक है कि उसने अशिया को किसी खाम चीज से नहीं बनाया कि कोई खाम माल पहले मौजूद हो और फिर अशिया को खल किया हो, नहीं। अपनी कुदरत से खुदा ने कहा कि कौन हो जा और वो हो गई, हो जा और वो हो गई, बगैर किसी खाम माल के खुदावंद ने करीम ने अशिया को खल किया। ये दुदला है अशिया ला मिन शय इन काना बदला व अनशा का बिला इहतिदार है अमसलत इंतसला। दूसरा जुमला, अल्लाह ने अशिया को खत किया बगैर किसी नमूने की पैरवी करते हुए, बगैर किसी मिसाल की पैरवी करते हुए। जो बिल्डिंग बनी हुई है इसके लिए पहले नक्शा बनाना पड़ता है, इंसान नक्शे को देखकर फिर बिल्डिंग बनाता है। जहाज की निर्माण कैसे हुई, जहाज ईजाद हुआ है, साइंटिस्ट ने रिसर्च की परिंदे के ऊपर, परिंदा कैसे उड़ता है, उड़ते वक्त इसके पैरों की हालत कैसी होती है, जब ये नीचे जमीन पर बैठता है तो किस तरीके से अपने पैरों को समेट लेता है। इस रिसर्च के बाद जहाज का हुआ, जहाज उड़ते हैं आसमानों में, यानी एक नमूना एक मिसाल मौजूद थी, उस नमूने और मिसाल को देखकर इंसान ने हल किया। लेकिन कुरान करीम ऐसा खालिक नहीं है कि कोई नमूना और मिसाल मौजूद हो और उसको देखकर हल करता हो, बगैर नमूने के इंसान को हल किया, बगैर किसी मिसाल के जमीन और आसमान को हल किया, बगैर किसी मिसाल के, बगैर किसी नक्शे के आसमान का शामियाना लगाया, जमीन का बिछोना बिछाया, बगैर किसी नक्शे अनशाहा बिला इहतिदार बिला बिला इहतिदार अमसलत इंतसला। ये खुदा ने कहा कि कायनात खल की, क्यों खल की, खुदा को ना फरिश्तों की जरूरत थी, ना जिनों की जरूरत थी, ना इंसानों की जरूरत थी, ना अंबिया की जरूरत, ना मुरसलीन की जरूरत, ना चरिंद ना परिंद, किसी चीज की खुदा अपने करीम को जरूरत नहीं थी। कोई फायदा नहीं है पहुंचना। अगर मैं जुमले को समझा सकता, इंसान जो भी याद करता है दो वजह से होती है, या जरूरत की वजह से या फायदे की वजह से, तीसरी और कोई चीज नहीं। आप जुमला सुनते हैं, जरूरत ईजाद की माँ है, जब इंसान को कोई चीज की जरूरत होती है तो फिर इंसान ईजाद करता है। कहा कि मुझे आवाज दूर तक पहुंचानी है तो ये लाउड स्पीकर ईजाद, क्योंकि हाजत थी, जरूरत थी, लोग सुन नहीं पा रहे, लिहाजा आवाज को दूर तक पहुंचाने के लिए लाउड स्पीकर का हुआ, मिसाल के तौर पर। इसी तरीके से और तमाम चीजें, तो यह इंसान जो ईजाद करता है या तो अपनी जरूरत की वजह से कि मुझे फला चीज की जरूरत है लिहाजा ईजाद कर रहा हूं, या जरूरत नहीं फायदा उठाने के लिए, इससे मुझे फायदा हासिल होगा, ये काम करूंगा तो इससे मुझे फायदा मिलेगा। तो ईजाद या जरूरत की वजह से होती है या फायदे की वजह से। खुदावंद ने कहा कि इतना गनी है कि उसने कुरान मजीद में इशारा फरमाया कि अय्युह अन्नास अंतुमुल फुकहाउ इला अल्लाह वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद,
ऐ लोगों तुम सब के सब अल्लाह के बाकी हो। अय्युहन नास से खिताब है, तमाम के तमाम लोग इसमें शामिल हैं, यानी खातमुल मुरसलीन से लेकर कयामत तक जितने लोग आने वाले हैं सब के सब इस खिताब में शामिल हैं। ऐ लोगों तुम सब के सब अल्लाह के फकीर हो, सब के सब अल्लाह के मोहताज हो। अगर कोई गनी है तो कौन है? खुदा ने कही। कैसा गनी है? उसे न किसी के सजदे की जरूरत है, उसे न किसी की नमाज की जरूरत है, न किसी के रोजे की जरूरत है, न किसी के हज की जरूरत है, न किसी की ज़कात की जरूरत है। वो गनी अल्लाह है, यानी वो ऐसा गनी है कि अगर पूरी की पूरी कायनात उसका इनकार करे जरा मानव उसकी खुदाई में कोई फर्क नहीं पड़े, और अगर पूरी की पूरी कायनात उसकी मोती हो जाए उसका गलबा पड़े तब भी उसकी खुदाई में कोई इजाफा नहीं होगा। गनी है वो, गनी अल इतलाक है। जब वो गनी है तो उसे किसी चीज की जरूरत नहीं है, जो उसने अशिया को खर्च कर दिया क्योंकि उसको जरूरत थी, नहीं किसी चीज की जरूरत नहीं, कोई फायदा भी हासिल नहीं होने वाला था। ऐसा नहीं कि खुदा के पास कोई चीज नहीं थी, उसने कुछ हासिल करने के लिए तुमको हल किया हो, ना तुम्हारी जरूरत है ना तुमसे कोई फायदा है जो खुदा ने कहीं तो पहुंचेगा, तो खुदा ने फिर हल क्यों किया? हल क्यों किया फिर इल्ला इस बात तदबीतन फिर हिकमत है। खुदा ने कहीं चाहता था कि अपनी हिकमत को मुक्कम करे, क्या मतलब? खुदावंद करीम जब कमाल है तो उस कमाल का इजहार होना चाहिए। खुदावंद करीम कमाल मतलब हर कमाल उसमें दो खासियतें होती हैं। वो खासियत क्या होती है कि वो खुद भी कामिल होता है, कमाल होता है, और उससे उस कमाल का जुहूर होता है। मिसाल के तौर पर आपको समझाऊं, ये ट्यूबलाइट है, ये बल्ब लगा होता है, इस बल्ब की खासियत ये कि खुद भी नूरानी है और इस हार को भी नूरानी कर रहा है, क्योंकि इसमें कमाल है। जब इसमें कमाल है तो इसका कमाल रिफ्लेक्ट करेगा, इस हार होगा उस कमाल। तो खुदा ने कहा कि भी कमाल है मतलब था जो कमाल मौजूद है उसका इजहार यह है कि वो इस कायनात को हल करे, इस आलम को हल करे, तदबीतन की हिकमत अपनी हिकमत को मुहकम करे, तंबीहन अला ताअते अपनी हिदायत पर लोगों को मतनबे करें। कह लोगों जब तुमने जान लिया कि तुम्हारा कोई खालिक है, तुम बगैर खल्क होने वाले के खल्क नहीं हुए हो, इसका मतलब है कि जो तुम्हें खल्क करने वाला है, जो तुम्हें सब कुछ देने वाला है, जिंदगी से बढ़कर कुछ है, जो तुम्हें जिंदगी देने वाला है, तुम्हें नेमतें देने वाला है, बस उसकी इताअत करो। तंबीहन अला ताअते खुदा ने कहीं खल्क किया ताकि अपनी इताअत पर मुतनब्बे करे, और इल्हाम से कुदरत अपनी कुदरत का इजहार करे, अपनी कुदरत का इजहार करे, और तअब्बुद ले बरियत ताकि बनी नौए बशर को अपना बंदा बना ले, तमाम लोगों की बंदगी से, बंदगी की जंजीरों से जान छुड़ाकर इस बंदे को बंदे खुदा बना ले, तअब्बुदन लिबरियत व इदानन लिदावत। खुदा ने करीम ने क्यों खास किया? ताकि अपनी दावत को गालिब कर सके। वदन ग्रामी आज के हद तक मैं इतना ही बयान आपके जिंदर में पेश कर सकूंगा, यहां तक तौहीद का बयान हो गया, फिर इसके बाद सवाब और जजा की हिकमत दीदी ने बयान फरमाई कि खुदा ने करीम ने सवाब और जजा क्यों रखा। भैया वो खुदा ने करीम बनी है और बनी आने का है, फिर सवाब और जजा कैसा, इंतकाम कैसा? भाई मैंने नमाज नहीं पढ़ी, नहीं पढ़ी, मेरे नमाज ना पढ़ने से खुदा ने कहीं तो कोई नुकसान है? कोई नुकसान नहीं, फिर कोई नुकसान नहीं है तो मुझे सजा कैसी, जहन्नम में क्यों जाऊं? ना मेरे नमाज पढ़ने से खुदा को कोई फायदा है तो फिर सवाब कैसा, और ना मेरे नमाज ना पढ़ने से खुदा को कोई नुकसान है तो फिर सजा कैसी। इस सवाब और जजा के हिकमत को बीवी ने बयान फरमाया इसके बाद, और फिर उसके बाद अपने बाबा की रिसालत को बयान किया। बदला किरा क्या वो मसाइब थे और क्या वो अय्याम थे, जैसे कि बीवी ने खुद इरशाद फरमाया
इसी खुतबे में, तुम इंतजार कर रहे थे कि हम पर कोई मुसीबत ना देखो। बड़ा अजीब वाली जुमला की है इस खुतबे में, जो मुहाजिरीन है वो मुहाजिर तो अंसार है, सबके सब सहाबा है रसूल है, और उनको मुखातिब करके बीवी कह रहे हैं कि तुम इंतजार कर रहे थे, तुम ताकुब में थे कि हम पर कोई मुसीबत ना देखो, और वो मुसीबत ना दे कोई मुसीबत क्या थी, मेरा बाबा दुनिया से रुखसत हो गया, इससे बढ़कर वो मुसीबत नहीं किया मैंने बैठ के लिए, बाबा इस दुनिया से रुखसत हो गया, अल्लाह के रसूल इस दुनिया से रुखसत हुए, कोई रिवायत ये नहीं कहती कि अल्लाह के रसूल की जिंदगी में फातिमा को कोई मर्ज लाहक था, कोई रिवायत नहीं है, एक गरीब से गरीब रिवायत नहीं है कि जो कहे कि फातिमा को कोई बीमारी थी, कोई बीमारी नहीं थी, कोई मर्ज लाहक नहीं था, लेकिन रसूलुल्लाह के जाने के बाद फातिमा की हालत क्या हो गई, मा ज़ालत बादा फीहा मुअश्शरत अर्रास, बाबा के जाने के बाद फातिमा के सर पर एक कपड़ा बंधा रहता था, मुनहद रोगी, बाबा के जाने के बाद फातिमा की पसलियां टूट गई, यक्षा अलैहा सा'अतन बाद सा'अतिन, फातिमा के जाने के बाद रसूलुल्लाह के जाने के बाद फातिमा की हालत क्या हो गई, घड़ी घड़ी फातिमा पर रशी तारी होती, रशी से फाका होता है फिर रशी तारी होती है, फिर रशी से फाका होता है फिर रशी तारी होती है, ऐसी मुसीबत है कि जिस मां का एक बच्चा मिसाल के तौर पर छह साल का है, एक पांच साल का है, एक चार साल की बच्ची है, एक तीन साल की बच्ची है, छोटे छोटे बच्चे हैं फातिमा की, क्या आपने किसी माँ को सुना है कि जिस माँ के छोटे छोटे बच्चे हो और वो माँ अल्लाह से दुआ करे खुदाया मुझे मौत दे दे, फातिमा अल्लाह की बारगाह में कहती है ऐसे मसायब खाए गए रोजे रोशन पर खाए जाते वो तारीख रातों में तब्दील हो जाते, कैसे मसायब थे कि रसूलुल्लाह को गए हुए कि तेरी कितने हुए हैं, ये वही दरवाजा है ना जिस दरवाजे पर अल्लाह के रसूल दस्तक देकर दाखिल होते थे, हर नमाज के वक्त इस दरवाजे पर आते थे और कहते थे अस्सलात अस्सलात या अहलल बैत, हर नमाज के वक्त, ये वही दरवाजा है, ये वही दरवाजा है कि जिस दरवाजे पर जिब्रील अमीन जब आते थे तो पहले इजाजत लेते थे, ये वही दरवाजा है कि जिस दरवाजे पर मलकुल मौत जब आया रसूलुल्लाह की रूह कब्ज करने के लिए तो पहले इजाजत थी, फातिमा ने कहा कि कौन आया है, कहा कि गरीबुल वतन हूँ रसूलुल्लाह से मिलना चाहता हूँ, फातिमा ने अपने बाबा को बताया कि कोई ये गरीबुल वतन है, कहता है कि आपसे मिलना चाहता हूँ, मैंने बार बार इससे कहा कि मेरे बाबा की हालत अच्छी नहीं है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया फातिमा ये कोई आने वाला आम शख्स नहीं है, ये जब आता है किसी से इजाजत नहीं लेता, ये तेरा घर है कि जिसके दरवाजे पर मौत भी इजाजत देता है, मैं कहूंगा या रसूल अल्लाह ऐसा क्या हुआ कि आपके जाने के बाद मुसलमानों ने कहा रमा किया कि फातिमा के घर में दाखिल होने के लिए फातिमा से इजाजत की जाए, फातिमा के दर को तकबर मार करते हैं और जोर जोर से कहते हैं कि खलो अगर अबुल हसन को बाहर निकालो, अबुल हसन को बाहर निकालो, दरवाजे के पीछे खड़ी हुई बीवी कहती है कि चले जाओ क्या तुम्हें नहीं मालूम इस घर में हसन और हुसैन है, आने वाला कहता है कि वाकई हसन और हुसैन अगर होते हैं तो हुआ करे, अगर अबू तालिब अबुल अबुल हसन को बाहर ना निकाला तो इस दरवाजे को आग लगा देना, लकड़ी लगाएगी दरगाह, फिर वो वक्त भी आया कि लकड़ियों पर आग लगाई गई, दरवाजे ने जलना शुरू किया, लेकिन फातिमा मोहकम अंदाज में दरवाजे को पीछे से पकड़ी हुई है, इतने में एक मर्तबा मरूर ने उनका ताजियाना उठाया, ऐसा ताजियाना फातिमा के हाथ पर मारा कि फातिमा का हाथ दरवाजे से छूटा, वो रख रहा लगा तो हाथ का छूटना था कि एक मर्तबा मरूर ने दरवाजे को लात मारी,
चलता हुआ दरवाजा बिन रसूल बन गया رحمتك يا ارحم الراحمين.